तो होंडा सिविक वालों जरा ये तो बताओ कि खुद को कैसे ये बात समझाते हो कि यार तुमने जो सिविक ली है ये इसकी जो इतनी ज्यादा कीमत है ये इसकी क्वालिटी के साथ जस्टिफाइबल है या नहीं। हजरत वाला ये जो सिविक गाड़ी है, ये जो होंडा कंपनी है, इन्होंने पहले अपनी क्वालिटी को बड़ा मेंटेन रखा है, बड़ी रिलायबल गाड़ी थी। लेकिन जैसे जैसे इन्होंने अपनी जनरेशंस को बेहतर किया, इन्होंने क्वालिटी को गिरा दिया है। हजरत वाला ये जो 2016 के बाद जो सिविक आई है हजरत वाला, उसकी क्वालिटी जो है इन्होंने बहुत जो है उसके ऊपर कंप्रोमाइज की है। तो हजरत वाला होंडा सिविक का जो सबसे बड़ा एक फॉल्ट समझा जाता है कि जी इसकी जो है बॉडी क्वालिटी जो है वो बड़ी हल्की है। मतलब किसी जगह पे आप होंडा सिविक के जोर से हाथ रख दें तो वो हिस्सा ही नीचे चला जाता है। उसके अलावा बॉडी पे मुख्तलिफ जगहों पे ऐसे जोड़ लगाए हुए हैं कि जैसे कि पाकिस्तान के किसी लोकल वेल्डर ने वहां पे जोड़ लगाए हैं, किसी इंटरनेशनल कंपनी ने नहीं लगाए। और हजूरे वाला और अलाइनमेंट, बॉडी अलाइनमेंट का भी बहुत जगहों पे फोड़ा गया। खासतौर पे आप अगर गाड़ी की बैक डिग्गी देखें तो वहां पे भी अलाइनमेंट का बड़ा इशू है। हजूरे वाला मैं जिस बात की तरफ आपकी तवज्जो लेके आना चाहता हूँ सरकार, वो ये है कि जो गाड़ियां आपको पाकिस्तान में दी जाती हैं, जैसे अगर हम होंडा सिविक की बात करें तो हमें होंडा सिविक पाकिस्तान में इंतहाई हल्की दी जाती है, जबकि ये सिविक अगर वो आउट ऑफ कंट्री देंगे तो हजूरे वाला उसकी क्वालिटी इससे 100 गुना ऊपर होगी। आप सबसे पहले यही देख लें कि जो एयर बैग हैं, आपको जितने एयर बैग पाकिस्तान में दिए जाते हैं आउट ऑफ कंट्री में इसी सिविक के अंदर एयर बैग ज्यादा दिए जाते हैं। इसके अलावा बहुत से फीचर्स हैं जो कि पाकिस्तानियों को नहीं दिए जाते। अब मुझे बताएं कि अब ये गाड़ी जो है हजूरे वाला सिविक जो कि 2023 में अब आपको 1 करोड़ से ऊपर की मिल रही है। 2017-18 की जो सिविक है हजूरे वाला वो आपको 50 लाख रुपए से ऊपर की मिल रही है। मतलब मैं बड़ा हैरान होता हूँ कि कोई कंज्यूमर एक्ट, कोई कंज्यूमर लॉ इन कंपनी के ऊपर क्यों नहीं लगता। और इसमें सबसे बड़ा कसूर कि गाड़ियों की कीमतों का पाकिस्तान में ऊपर चला जाना और क्वालिटी पे कंप्रोमाइज होना, इसमें जिम्मेदार है पाकिस्तानी हुकूमत। यार जैसे मैंने पहले बात की है कि बाहर की गवर्नमेंटों में आपको यही कंपनियां होंडा, टोयोटा, सुजुकी जो है आपको कम कीमत में हाई क्वालिटी जो है वो गाड़ी देते हैं। और पाकिस्तान में जो जैसे पंजाबी में नहीं कहते हैं यार मैं रैन खूंद, वो रैन खूंद पकड़ के जाके पाकिस्तानियों को दे देते हैं। और मैं अपनी गवर्नमेंट को, अपने अदारों को रिक्वेस्ट करूंगा कि हजूरे वाला काइंडली इस तरफ आए कि गाड़ियों का शोबा हजूरे वाला पाकिस्तान में बड़ा एक जबरदस्त शोबा है और आप इससे बड़ा अच्छा रेवेन्यू कमा सकते हैं। लेकिन पाकिस्तानी अवाम को कुछ क्वालिटी भी दें, कुछ फीचरों वाली गाड़ी दें। और ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं होंडा, टोयोटा, सुजुकी, इनको जो है इनके ऊपर कानून जो है नाफज करें कि अगर आपने पाकिस्तान में गाड़ियां देनी है तो फीचर्स वाली गाड़ी दो, सेफ्टी पे कम्प्रोमाइज ना करो। कीमतों का एनालिसिस करें कि क्या जो होंडा सिविक आपको 1 करोड़ की पाकिस्तान में दी जा रही है, क्या उसकी कीमत 1 करोड़ पे होनी चाहिए या उसकी कीमत कोई 50-60 लाख होनी चाहिए। हो सकता है कि मेरी आज की वीडियो भी आपको बुरी लगी हो, लेकिन हजूरे वाला सच यही है।